हाय ओला नमस्ते, मैं हूँ वंडर वुमन और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो गाइस, ये वीडियो है जेनिथ वाटरफॉल के रिगार्डिंग, जो मैं गई थी लगभग 1 महीना पहले। तो लेट मी टेल यू अबाउट जेनिथ वाटरफॉल। जेनिथ वाटरफॉल खोपोली के एरिया में आता है और अगर हम लोग को वहां पर रीच करना चाहते हो तो पहली बात तो ये कि वो मुंबई से लगभग 80 किलोमीटर्स के डिस्टेंस पर है। और अगर आपको वहां पर जाना है तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप ओल्ड मुंबई पुणे हाईवे से जाए। अगर आपको जल्दी पहुंचना है तो आप मुंबई पुणे हाईवे से भी जा सकते हो। वहां से आपको खोपोली से एग्जिट लेना है तो आप वहां से भी एग्जिट ले सकते हो। खालापुर टोल नाका के जाने के बाद वो एग्जिट आता है तो आप वहां से एग्जिट कर सकते हो। और दूसरी बात, अगर आपके पास बाइक है तो आपको ऑप्शन नहीं है, आपको ओल्ड मुंबई पुणे हाईवे से ही जाना होगा वहां पर। ये रहा वहां पर पहुंचने का, इफ यू हैव अ कार और बाइक। अगर आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जाना है तो आपको खोपोली की ट्रेन पकड़नी होगी फ्रॉम द सेंट्रल लाइन, और आपको खोपोली पर उतरना पड़ेगा, खोपोली स्टेशन पर। वहां से लगभग 2 किलोमीटर पर है ये वाटरफॉल, तो आप चल के भी जा सकते हो। आपको लगभग आधा घंटा लग जाएगा वहां पर पहुंचने में। तो इस तरह आप वहां पर पहुंच सकते हो। अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है वहां पर पहुंचने के लिए तो मैं गूगल मैप्स का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मेंशन करूंगी, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। तो ये रहा वहां पर कैसे पहुंचने की डिटेल्स। मैं कैसे गई थी मैं वीडियो शेयर करूंगी, क्योंकि अगर आप और मैं एक बात बताना चाहती हूँ कि अगर आप बाइक से जा रहे हो तो वो पूरे खोपोली सिटी के थ्रू आपको जाना होगा, तो आपको थोड़ा धीमे बाइक चलाना पड़े या कार चलानी पड़े। तो लेट्स चेक आउट दैट वीडियो। वहां पर पार्किंग के लिए भी ऑप्शंस है, आप आपकी गाड़ी पर भी वहां पर पार्क कर सकते हो। वहां पर आपको चेंजिंग के लिए भी ऑप्शंस है, तो वहां पर आप चेंजिंग भी कर सकते हो। तो वो तो बस हम लोग ने एक बार गाड़ी पार्क कर दी और हम लोग ने हेलमेट, जहां पर वो चेंजिंग करते हैं वहां पर हम लोग ने हमारा हेलमेट रख दिया था। सिंस मेरी जुपिटर की डिक्की फुल थी, इसलिए हम लोग ने हेलमेट वहां के चेंजिंग के रूम्स के इधर रखा था। तो वो रखने के बाद हम लोग ने हमारा थोड़ा सा ऐसा ट्रैकिंग वाला एक्सपीरियंस आपको आ जाएगा, तो वो चालू किया था। तो लेट्स चेक आउट दैट वीडियो।
गाइज वो था वाटरफॉल का सिर्फ इंट्रोडक्शन का वीडियो। वाटरफॉल में हम लोग ने क्या क्या मजे किए वो भी वीडियो हम लोग देखते हैं। तो लेट्स चेक आउट दैट वीडियो। तो गाइज ये वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई तो हिट लाइक बटन। अगर आपके मन में कुछ थॉट्स है, कुछ सजेशंस है तो प्लीज मेंशन इन द कमेंट सेक्शन एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब दिस चैनल। और बस मेरी तरफ से इतना ही ये वीडियो के लिए। आपको वापस मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय, अडियोस, नमस्ते।